हेलो दोस्तों, मेरे इस चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लोग जेब्रॉनिक्स का कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे इसमें क्या क्या फंक्शन है। ये देखिए दोस्तों, ये हम लोग जेब्रॉनिक्स का जेब K35 मॉडल का एक कीबोर्ड ऑर्डर किए हैं। आज हम लोग इसका अनबॉक्सिंग करेंगे। सबसे पहले इसका कुछ स्पेसिफिकेशंस देख लेते हैं। ये देखिए, कीबोर्ड K35 इसका मॉडल हो गया, जेब्रॉनिक्स का ब्रांडिंग यहाँ पे हो गया आपका। इसके बाद पीछे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ आपको दिखाएगा। मैं आपको अच्छे से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये स्लिम डिज़ाइन है, इसमें एक रुपीज की भी एक्स्ट्रा दिया हुआ है। 1.2 मीटर का इसका एक केबल है। इसमें यूवी कोटेड की है दोस्तों, इसमें 106 की है और ये आपका स्पिल प्रूफ है। अब चलिए दोस्तों, हम लोग इसको अब ओपन करेंगे। ये 1 ईयर वारंटी के साथ आता है। अगर इसमें कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप सीधा जेब्रॉनिक्स के सर्विस सेंटर में जाके इसे एक्सचेंज करके न्यू तुरंत ले सकते हैं। ये दोस्तों, मैं इसे सीधा कर देता हूँ आपके लिए। अब मैं इसे ओपन करता हूँ। ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले इसमें एक कीबोर्ड निकलता है और कुछ नहीं दोस्तों, ये पूरा बॉक्स खाली। इसको साइड में रख देते हैं सबसे पहले। इसके बाद देखिए दोस्तों, इसको हम लोग प्लास्टिक से बाहर निकालते हैं। ये देखिए कितना शाइनिंग कर रहा है, ये यूवी कोटेड है दोस्तों। ये दोस्तों, इसमें ये जो की है ये बहुत ही सॉफ्ट है, दबाने में आपको ज़्यादा हार्ड प्रेस नहीं करना पड़ेगा। ये देखिए दोस्तों, इसमें कुछ आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। इतने लंबे केबल इसमें दिए जाते हैं। ये देखिए, ये कुछ 1.2 मीटर के केबल इसमें दिए गए हैं। ये देखिए दोस्तों, मैं इसी की के बारे में बात करते हैं। रुपीज़ की इसमें एक्स्ट्रा दिए गए हैं। अब दोस्तों, मैं इसे आपको मोबाइल में लगा के दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, अगर मैं डायरेक्ट इसे मोबाइल में लगाऊंगा तो ये नहीं लगेगा। इसको लगाने के लिए एक OTG आता है, ये आप लोकल मार्केट से अच्छे से परचेज कर सकते हैं। इसको देखिए, इसको इसमें सेट कर देंगे तो ये अटैच हो जाएगा। अब ये हम इसको मोबाइल में लगा के आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, अब हम अपना मोबाइल लेके आ गए। अब देखिए, अगर हम इसको डायरेक्ट इसमें इंसर्ट करते हैं तो ये नहीं चलेगा। यहाँ देखिए, कोई लाइट इसमें आपको ब्लिंक नहीं कर रहा है। इसको ब्लिंक कराने के लिए सबसे पहले सेटिंग पे जाएंगे, उसके बाद नेटवर्क इंटरनेट पे जाएंगे। उसके बाद देखिए, यहाँ एक OTG कनेक्शन नाम का एक आइकन है, यहाँ पे आप इसको ऑन कर दीजिएगा। जैसे ही ऑन करिएगा, उसके बाद ये कीबोर्ड देखिए, मैं आपको कैप्स लॉक ऑन करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए, यहाँ पे कीबोर्ड में आपको अच्छे से मैं दिखा पाऊँ। यहाँ पे देखिए, ये देखिए लाइट ब्लिंक करेगा। बंद करके कीबोर्ड कैप्स लॉक ऑफ कर दिए, कैप्स लॉक ऑन कर दिए, नम लॉक ऑन करेंगे, देखिए ये लाइट जल गया। उसके बाद स्क्रॉल लॉक के लिए दोस्तों देखिए, ये स्क्रॉल लॉक हो गया। इसके बाद हम लोग ये देखिए कीबोर्ड में वर्क करने लगा। अब दोस्तों, अगर हम लोग को मोबाइल में इसे चलाना है तो सबसे कुछ नहीं करना है। सबसे पहले हम लोग मोबाइल का नोट्स को खोल लेंगे। मैं आपको नोट्स खोल के दिखाता हूँ मोबाइल का। ये देखिए नोट्स, कीप नोट्स में जाएंगे, इसको ऑन कर लेंगे। यहाँ देखिए ऐड पे आ गए, न्यू नोट्स पे आ गए हम लोग। मैं आपको कुछ टाइप करके दिखा देता हूँ, जैसे कीबोर्ड के कीबोर्ड ऐसे ही दोस्तों, आप कुछ भी टाइप करेंगे। ये देखिए, ये टाइप हो रहा है। उसके बाद आप यहाँ इंटर देखिए, ये इंटर हो गया। उसके बाद दोस्तों, अगर आपको इधर देखिए, मैं आपको नम लॉक वे की यूज करना दिखा देता हूँ। इसमें यूज होता है दोस्तों। ये देखिए, मैं जैसे ही प्रेस कर रहा हूँ तो ये यूज हो रहा है। ये देखिए दोस्तों, और इसको दोस्तों मिटाना है तो आप ऐसे, ये दोस्तों आप घर पे नॉर्मल टाइपिंग के लिए यूज किया जा सकता है इसको। अब दोस्तों, मैं इसे बंद कर देता हूँ। बंद करने के लिए कुछ नहीं दोस्तों, इसको सीधा ही निकाल लेना है, ये बंद हो जाएगा ऑटोमेटिक। उसके बाद दोस्तों, अब हम लोग इसको ऐसे ही रहने देंगे। अब मैं दोस्तों इसके बारे में कुछ आपको बताता हूँ। अगर आपको दोस्तों, अगर आप टाइपिंग
करते हैं और आपको थोड़ा बहुत टाइपिंग के लिए सीखना है तो आप इस कीबोर्ड का यूज़ कर सकते हैं। ये कीबोर्ड दोस्तों आपको बहुत ही अच्छे रेटों पे मिल जाएंगे आपको अमेजोन फ्लिपकार्ट पे। और दोस्तों अगर ये अगर ख़राब होता है तो 1 ईयर वारंटी के साथ आता है। इसको आप सीधा सर्विस सेंटर ले जा सकते हैं। और दोस्तों मैं एक और बात बता दूँ, इसमें देखिए ये स्टैंड भी आता है। ये उठाने के बाद आप इसको देखिए ये फोल्ड हो जाता है, इसको आप ऐसे यूज़ किया जा सकता है इसको। उसके बाद दोस्तों और तो कुछ नहीं, ये कीबोर्ड का यही मॉडल नंबर है। ये कीबोर्ड 5 वोल्ट 36 मेगा मिली एम्पियर पे वर्क करता है। ये दोस्तों होम और ऑफिस यूज के लिए ओनली है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मुझे कमेंट करें। अगर आपको कोई भी दिक्कत होता हो तो मैं आपको इसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा। थैंक यू।